लेकिन जब से मैंने इस सेटिंग को ऑन किया है उसके बाद अब मैं इसी के जरिए से हमेशा कॉल करता हूं और अच्छे से बात भी होती है। तो दोस्तों आप लोग सिर्फ यहाँ इनेबल प्राइवेसी मोड पर क्लिक कर दें, ये सारी सेटिंग ऑन हो जाएंगी। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों से ईमो से रिलेटेड बात करने वाला हूं। दोस्तों आप लोगों को पता है कई दिनों से ये कंप्लेन आता है लोगों की तरफ से कि ईमो पे सही से बात नहीं हो पा रही है। जब भी हम ईमो पे किसी को कॉल करते हैं तो आवाज नहीं आती है, अगर आवाज आती है तो क्लियर नहीं आती है। मतलब दोस्तों अगर देखा जाए तो काफी दिनों से ईमो के जरिए से सही से बात नहीं हो पा रही है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक सेटिंग बताने वाला हूं। उस सेटिंग को आप खुद ऑन करें अपने ईमो में और उसके बाद आप कॉल करके देखें। उम्मीद है कि उसके बाद से ईमो के जरिए से कॉल करने का जो प्रॉब्लम है आपके साथ में वो सही हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों इस ट्रिक को मैंने खुद ने भी आजमाया है। मैं खुद ईमो के जरिए से बात करने को लेकर के काफी परेशान था, लेकिन जब से मैंने इस सेटिंग को ऑन किया है उसके बाद अब मैं इसी के जरिए से हमेशा कॉल करता हूं और अच्छे से बात भी होती है। तो दोस्तों अगर आप लोगों ने मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं इस तरह के नए नए वीडियो आप लोगों के लिए लेकर के आते रहता हूं। तो चलिए चलते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये आप लोग देख सकते हैं मैं अभी अपने मोबाइल फोन के स्क्रीन पे हूं और मेरे सामने यहां पर ईमो का जो ऐप है वो दिख रहा है। सबसे पहले दोस्तों मैं इस ईमो के ऐप को ओपन कर लेता हूं। ये मैंने ईमो के ऐप को ओपन कर लिया। ईमो के ऐप को ओपन करने के बाद में दोस्तों जिनसे भी आप ज्यादा बातें करते हैं ईमो के जरिए से और बातें करने में काफी प्रॉब्लम होता है, आवाज क्लियर नहीं रहती है, तो सबसे पहले आप उनकी आईडी को ओपन कर लें। उनकी आईडी को ओपन करने के बाद मैं आप लोगों को दिखा देता हूं। जिस तरह मैं अभी इस आईडी को ओपन करूंगा, ये मैंने इस आईडी को ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद में दोस्तों आप लोग ये जो पेज है इस पेज को ऊपर की तरफ आप लोग इसको स्क्रॉल करेंगे ऊपर की तरफ। जब आप ऊपर की तरफ इस पेज को स्क्रॉल करेंगे तो इस आईडी के साथ में जो प्राइवेसी चैट का जो सेटिंग है वो इनेबल हो जाएगा, वो ऑन हो जाएगा। एक ये सेटिंग हो गई, मैं आप लोगों को बता दे रहा हूं करके। उसके बाद में एक और सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग है जो मैं आप लोगों को बाद में बताता हूं। ये मैंने पेज को ऊपर की तरफ स्क्रॉल किया। अब यहां पर मेरे सामने जो प्राइवेसी चैट का जो सेटिंग जो था वो अभी ऑन हो चुका है। अब इसको आपने ऑन कर लिया। अब उसके बाद यहां से आप बाहर आ जाएं। ये मैं यहां से बैक हो गया। यहां से बैक होने के बाद में दोस्तों दूसरी जो सेटिंग आपको करनी होगी वो आपका जो प्रोफाइल का आइकन ये जो दिख रहा है सबसे ऊपर, आप लोग इसी प्रोफाइल वाले आइकन पर क्लिक कर देंगे। ये मैंने प्रोफाइल वाले आइकन पर क्लिक कर दिया। प्रोफाइल वाले आइकन पर क्लिक करने के बाद में दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहां पर सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी का एक ऑप्शन मिल रहा है। आप लोग इसी पर क्लिक करें। ये मैं इस पर क्लिक कर दिया। इस पर क्लिक करने के बाद में दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहां पर आपके सामने ऊपर कुछ इस तरह का ऑप्शन आ रहा है। आप लोग इसी पर क्लिक कर देंगे। ये मैंने व्यू पे क्लिक कर दिया। व्यू पे क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा। ये देख सकते हैं आप लोग। अब आप लोग यहां पर ये जो दिख रहा है इन सब पे क्लिक नहीं करेंगे, इस सब को ऑन करने की जरूरत नहीं है। आपको डायरेक्ट ये जो नीचे जो ऑप्शन दिख रहा है इनेबल प्राइवेसी मोड, आपको इसी पर क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो बहुत सारी सेटिंग, बहुत सारी प्राइवेसी इसी एक जगह क्लिक करने से ऑन हो जाएंगी। तो दोस्तों आप लोग सिर्फ यहाँ इनेबल प्राइवेसी मोड पर क्लिक कर दें, ये सारी सेटिंग ऑन हो जाएंगी। ये मैंने इनेबल प्राइवेसी मोड पे क्लिक कर दिया। इनेबल प्राइवेसी मोड पर क्लिक करने के बाद में दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहाँ ये एक ऑप्शन दिख रहा है बटन का, आप लोग इस पर क्लिक कर देंगे। ये मैंने इस पर क्लिक कर दिया। इस पर क्लिक करने के बाद में दोस्तों आप लोग देख सकते हैं अब ये जो प्राइवेसी मोड का जो फंक्शन जो था
ये ऑन हो चुका है। अब दोस्तों जब आप इस प्राइवेसी मोड का जो फंक्शन है जब आप इसको ऑन कर लेंगे तो पॉसिबल है कि आप जिनके साथ भी ज्यादा बातें करते हो ईमो पे, उनका जो ईमो जो है असल जो जिससे आप बात करते हैं, एक ही आईडी का आपको 2 आईडी दिखनी शुरू हो जाए। ये दोस्तों आपको ईमो की तरफ से मिलेगा। जैसे मैं आप लोगों को अपने फोन में ही दिखा देता हूं। मैं अभी यहां से बैक हो जाता हूं। ये मैं यहां से बैक हो गया। अब मेरे सामने सारी आईडी दिख रही हैं जिनसे जिनसे मैं ईमो पे बात करता हूं। लेकिन दोस्तों मैं आप लोगों को दिखाऊं, यहां पर मेरे सामने ये जो आईडी है इसी नाम की, यानी एक ही आईडी, एक इंसान की आईडी मेरे सामने 2 दिख रही है एक ही नाम से। लेकिन दोनों आईडी में कुछ फर्क है दोस्तों। ये देख सकते हैं आप लोग, इस आईडी पे कोई भी लॉक नहीं लगा हुआ है। लेकिन दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहां पर इस आईडी पे एक लॉक आपको दिख रहा है। तो दोस्तों मैंने अपने इस वीडियो में आप लोगों को 2 सेटिंग बताया। एक तो जिनसे भी आप बातें करते हैं ज्यादा, उनकी आईडी को ओपन करें, पेज को ऊपर की तरफ स्क्रॉल करके प्राइवेसी चैट को इनेबल कर लें। उसके बाद में दूसरी सेटिंग दोस्तों, आप लोग प्रोफाइल वाले आइकन पर क्लिक करें। प्रोफाइल वाले आइकन पर क्लिक करने के बाद में प्राइवेसी मोड को ऑन कर ले। उसके बाद में उम्मीद है कि ईमो की तरफ से कुछ ही दिन में आपको सेम आईडी की दूसरी भी आईडी दिखनी शुरू हो जाएगी जिसमें लॉक लगा रहेगा। आप हमेशा उसी आईडी के जरिए से कॉल करिए और बहुत अच्छे से बात होगी। ये मैंने खुद ने आजमाया है। दोस्तों अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो अच्छा लगा, अगर आप लोगों को मेरी बातें समझ में आई हैं, तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि मैं जब भी अपना अगला वीडियो अपलोड करूं तो तुरंत आप लोगों तक पहुंच जाए। मिलते हैं अगले वीडियो में।